ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਰਪਾ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਥੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਨਾਲ ਹੁਕਮਨਾਮੇ ਦੀ ਕਥਾ ਕਰਨੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਲੜੀਵਾਰ ਕਥਾ 'ਚ ਵੈਸੇ ਤਾਂ ਇਹ ਅਸੂਲ ਹੁੰਦਾ ਆਮ, ਹੁਕਮਨਾਮਾ ਹੀ ਸਿਰਫ ਲਿਆ ਜਾਂਦਾ, ਫਿਰ ਅੱਗੇ ਨਾ ਲੜੀਵਾਰ ਕਥਾ ਚੱਲ ਪੈਂਦੀ। ਇੱਥੇ ਸੰਗਤ ਦੀ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਮੰਗ ਰਹਿੰਦੀ ਕਿ ਅੱਜ ਦੇ ਹੁਕਮਨਾਮੇ ਦੀ ਕਥਾ ਵੀ ਨਾਲ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ, ਤਾਂ ਇੰਨਾ ਟਾਈਮ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ 'ਤੇ ਲੱਗਿਆ। ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਆਮ ਇੱਕ ਮਹੀਨੇ ਵਿੱਚ ਸਵਾ ਮਹੀਨੇ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਕਥਾ ਦਾ ਭੋਗ ਪੈ ਜਾਂਦਾ। ਫਿਰ ਜੇ ਆਪਾਂ ਹੁਕਮਨਾਮੇ ਦੀ ਕਥਾ ਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹੇ ਰੂਪ ਵਿੱਚ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸਵਾਦ ਆਉਂਦਾ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਪੂਰੀ ਵਿਆਖਿਆ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ। ਇਕੱਲੀ ਪਟਿਆਲੇ ਦੀ ਸੰਗਤ ਹੀ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ, ਇੱਥੋਂ ਬੜੇ ਦੂਰ ਦੁਰਾਡਿਓਂ ਪ੍ਰੇਮੀ ਆ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਬੜਾ ਧਾਰਮਿਕ ਸਥਾਨ, ਬਹੁਤ ਉੱਚਾ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੱਥੋਂ ਕਿੱਥੋਂ। ਜੇ ਆਪਾਂ ਹੁਕਮਨਾਮੇ ਥੋੜ੍ਹੀ ਕਥਾ ਸੁਣਾਈਏ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦੀ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਕਥਾ 'ਤੇ ਥੋੜ੍ਹੀ, ਨਾਲੇ ਆਪਣਾ ਕਿਹੜਾ ਲਿਮਿਟ ਦਾ ਟਾਈਮ ਹੈ ਵੀ ਆਪਾਂ ਨੇ ਅਗਲੇ ਮਹੀਨੇ ਫਿਰ ਇੱਥੋਂ ਦੁੱਖ ਨਿਵਾਰਨ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਕਥਾ ਬੰਦ ਹੋਣੀ। ਇੱਥੇ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਜਦ ਤੱਕ ਆਪਾਂ ਰਹਿਣਾ, ਸੰਸਾਰ ਨੇ ਰਹਿਣਾ, ਇੱਥੇ ਤਾਂ ਕਥਾ ਚੱਲਦੀ ਹੀ ਰਹਿਣੀ ਆ। ਜਦ ਆਪਾਂ ਨਾ ਵੀ ਹੋਵਾਂਗੇ ਤਾਂ ਫਿਰ ਹੋਰ ਅੱਗੇ ਆ ਜਾਣਗੇ ਕੋਈ, ਫਿਰ ਉਹ ਕਰਦੇ ਰਹਿਣਗੇ। ਇਹਦਾ ਲੜੀਵਾਰ ਕਥਾ ਚੱਲਦੀ ਰਹਿਣੀ, ਚੱਲਦੀ ਰਹਿਣੀ ਹੈ। ਸੋ ਸਤਿਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ਾਂ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਆਪਣੇ 'ਤੇ। ਕੱਲ੍ਹ ਆਇਆ ਸੀ ਕਿ ਸੱਤ ਸੁਹਾਣ ਸਦਾ ਮਨ ਚਾਓ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸੱਤ ਸਰੂਪ ਹੈ, ਸੁਹਾਣ ਚੇਤਨ ਸਰੂਪ ਹੈ, ਸਦਾ ਮਨ ਚਾਓ, ਚਾਓ ਚੜ੍ਹੇ ਰਹਿਣਾ ਆਨੰਦ ਸਰੂਪ। ਇਹ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਿੱਚ ਤਿੰਨ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤਾਂ ਸਦਾ ਹੀ, ਤਿੰਨ ਉਹਦੀਆਂ ਅਵਸਥਾ ਸਦਾ ਹੀ ਕਾਇਮ ਰਹਿੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਇਹ ਤਿੰਨ ਗੁਣ ਉਹਦੇ 'ਚ ਸਦਾ ਹੀ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਕਹਿੰਦੇ ਸੋ ਮਹਾਰਾਜ ਸੋ ਕਿਰਪਾ ਕਰਕੇ ਦੱਸੋ ਵੀ ਇਹ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਜਦੋਂ ਸ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਸਾਜੀ ਹੈ ਉਦੋਂ ਦਾ ਕੋਈ ਵੇਲਾ ਵਕਤ ਕੁਛ ਕਿਸੇ ਗ੍ਰੰਥ ਵਿੱਚ ਲਿਖਿਆ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ ਸਾਨੂੰ। ਮਹਾਰਾਜ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਕਵਣ ਸੋ ਵੇਲਾ, ਵੇਲਾ ਕਿਹੜਾ ਸੀ ਉਦੋਂ? ਵੇਲਾ ਹਿੰਦੂ ਮਤ ਮੁਤਾਬਕ ਬੋਲਿਆ ਜਾਂਦਾ, ਵਕਤ ਕਵਣ ਮੁਸਲਮਾਨੀ ਅੱਖਰ ਵਕਤ, ਵਕਤ ਕਿਹੜਾ ਸੀ ਉਦੋਂ, ਵੇਲਾ ਕਿਹੜਾ ਸੀ? ਹੁਣ ਦੋ ਅੱਖਰ ਨੇ, ਦੋਨਾਂ ਅੱਖਰਾਂ ਨੂੰ ਦੋਨੋਂ ਪਾਸੇ ਲੱਗ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਵੇਲਾ ਦਿਨ ਦਾ ਵੇਲਾ ਸੀ ਜਾਂ ਵਕਤ ਰਾਤ ਦਾ ਵਕਤ ਸੀ? ਇਉਂ ਕਥਾ ਜਿਹੜੇ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਅਨੁਭਵੀ ਤਰੀਕੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਇਹ ਕਿਸੇ ਗੁਰਮੁਖ ਪਿਆਰੇ ਬ੍ਰਹਮ ਗਿਆਨੀ ਤੋਂ ਹੀ ਸਿੱਖੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਉਹੀ ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਐਸੇ ਢੰਗ ਨਾਲ ਜਿਹੜੇ ਇੱਕ ਕਿਤਾਬੀ ਅਰਥ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਸਿਰਫ ਅਰਥ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜਿਵੇਂ ਗਿਆਨੀ ਹਰਬੰਸ ਸਿੰਘ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਤੁਸੀਂ ਕਥਾ ਵਿੱਚ ਫਿਰ ਪੰਗਤੀ ਦਾ ਬਹੁਤ ਵਿਸਥਾਰ ਕਰਦੇ ਹੋ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਹੋਲਸੇਲਰ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਸਿਰਫ ਲਿਖ ਦੇਣਾ ਅਰਥ। ਜੇ ਅਸੀਂ ਸੰਗਤ ਨੂੰ ਇਕੱਲੇ ਅਰਥ ਹੀ ਸੁਣਾ ਦਈਏ ਤਾਂ ਉਹ ਤਾਂ ਇੱਕ ਹੁਕਮਨਾਮੇ ਦੇ ਅਰਥ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ 10 ਕੁ ਮਿੰਟ 'ਚ ਹੀ ਹੋ ਜਾਂਦੇ, ਫਿਰ ਤਾਂ ਅੱਗੇ 1 ਘੰਟਾ 50 ਮਿੰਟ ਬਾਕੀ ਜਿਹੜੇ ਪਏ ਨੇ ਉਹ ਕੀ ਕਰਾਂਗੇ ਅਸੀਂ? ਫਿਰ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਸਾਖੀਆਂ, ਉਦਾਹਰਣਾਂ, ਪ੍ਰਮਾਣ ਅਨਵੇਂ ਕਰਕੇ ਅਰਥ, ਮਤਲਬ ਅਸੀਂ ਨਾਲ ਪ੍ਰਚਾਰ ਵੀ ਕਰਨਾ ਨਾ, ਜੇ ਵਿੱਚ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਚਾਰ ਵੀ ਕਰੀ ਜਾਣਾ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਦਾ ਪ੍ਰਚਾਰ, ਨਾਮ ਦਾ ਪ੍ਰਚਾਰ, ਸਿੱਖੀ ਦਾ ਪ੍ਰਚਾਰ ਵੀ ਕਰਨਾ, ਇਕੱਲਾ ਉੱਥੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਖੜੇ ਰਹਿਣਾ। ਇਸ ਪ੍ਰਕਾਰ ਵੇਲਾ ਕਿਹੜਾ ਸੀ ਦਿਨ ਦਾ ਤੇ ਵਕਤ ਕਿਹੜਾ ਸੀ, ਰਾਤ ਸੀ ਜਾਂ ਦਿਨ ਸੀ, ਇਹ ਕਿਰਪਾ ਕਰਕੇ ਦੱਸੋ। ਕਵਣ ਥਿੱਤ, ਕਿਹੜੀ ਥਿੱਤ ਸੀ ਮਹਾਰਾਜ ਉਦੋਂ? ਏਕਮ ਦੂਜ ਤੀਜ ਚੌਥ, ਕੋਈ ਥਿੱਤ ਤਾਂ ਹੋਣੀ ਹੈ। ਕਵਣ ਦੇ, ਕਵਣ ਸੋ ਵੇਲਾ ਦੇ ਨਾਣੇ ਨੂੰ ਔਂਕੜਾ, ਕਵਣ ਵਕਤ ਕਵਣ ਦੇ ਨਾਣੇ ਨੂੰ ਔਂਕੜਾ, ਪਰ ਕਵਣ ਥਿੱਤ ਦੇ ਨਾਣੇ ਨੂੰ ਔਂਕੜ ਨਹੀਂ ਲਾਇਆ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਥਿੱਤ ਇਸਤਰੀ ਲਿੰਗ, ਇਸਤਰੀ ਲਿੰਗ ਹੋਣ ਕਰਕੇ ਨਾਣੇ ਨੂੰ ਵੀ ਇਸਤਰੀ ਲਿੰਗ ਹੀ ਬਣਾ ਤਾ, ਇੱਥੇ ਔਂਕੜ ਲਾਇਆ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਕਵਣ ਥਿੱਤ ਕਿਹੜੀ ਥਿੱਤ ਹੈ ਮਹਾਰਾਜ? ਕਿਉਂਕਿ ਏਕਮ ਦੂਜ ਕਵਣ ਵਾਰ, ਤੇ ਵਾਰ ਕਿਹੜਾ ਸੀ ਜਦੋਂ ਰੱਬ ਨੇ ਸ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਬਣਾਈ? ਐਤਵਾਰ, ਸੋਮਵਾਰ, ਮੰਗਲਵਾਰ, ਕੋਈ ਦਿਨ ਤਾਂ ਹੋਣਾ ਹੀ ਆ। ਕਵਣ ਸੇ ਰੁੱਤੀ, ਰੁੱਤ ਕਿਹੜੀ ਸੀ ਉਸ ਵਕਤ? ਰੁੱਤੀ ਵੀ ਇਸਤਰੀ ਲਿੰਗ ਹੈ, ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਨਾਣੇ ਸਿਹਾਰੀ ਕਵਣ ਦੇ ਲੱਗ ਗਈ। ਮਹਾਰਾਜ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਰੁੱਤ ਕਿਹੜੀ ਸੀ ਉਦੋਂ? ਗਰਮੀ ਦੀ ਰੁੱਤ ਸੀ, ਸਰਦੀ ਦੀ ਰੁੱਤ ਸੀ, ਬਰਸਾਤ ਰੁੱਤ ਸੀ, ਪੱਤਝੜ ਸੀ, ਬਸੰਤ ਰੁੱਤ ਸੀ। ਕਿਹੜੀ ਰੁੱਤ ਸੀ ਉਦੋਂ ਜਦੋਂ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੇ ਸ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਰਚਨਾ ਕੀਤੀ ਹੈ? ਮਾਹ ਕਵਣ, ਮਹੀਨਾ ਕਿਹੜਾ ਸੀ? ਇਹ ਵੀ ਕਿਰਪਾ ਕਰਕੇ ਦੱਸੋ, ਜਾਂ ਵੀ ਦੱਸੋ ਸਾਉਣ, ਭਾਦੋਂ, ਅੱਸੂ, ਕੱਤਾ ਕਿਹੜਾ ਮਹੀਨਾ ਸੀ ਉਦੋਂ? ਜੇਤ ਹੋਆ ਆਕਾਰ, ਜਦੋਂ ਇਹ ਆਕਾਰ ਬਣਾਇਆ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੇ ਸਾਰੀ ਸ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਰਚਨਾ ਕੀਤੀ ਆ। ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਜਵਾਬ ਦਿੰਦੇ ਨੇ, ਸਿੱਧ ਗੋਸ਼ਟ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਉੱਤਰ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਨੇ ਜਿਵੇਂ ਇੱਥੇ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਵੇਲ ਨਾ ਪਾਈਆ ਪੰਡਤੀ,
महाराज कहने जिहड़े वड्डे वड्डे पंडित होए ने ना उन्होंने भी वेला नहीं पता कर सके भी कदों 11,000 वरा कारक की अवस्था विच रहे ने ब्यास जी कारक की अवस्था सब तो उपरली अवस्था होंदी है ब्यास मुनि जी की अवस्था कारक की 11,000 साल रही है ब्रह्म ज्ञानी आप जिन्हों कहने जो तो ब्रह्म ज्ञान तो भी उपर चलिया जाता उदो कारक बन जाता कारक वो कारक 11,000 वरा रह के भी ब्यास जी नहीं पता कर सके सृष्टि की रचना कदों इन्ना बड़ा पंडित मन्या उपनिषदा लिखिया प्राण लिखे बड़ा तकड़ा विद्वान होया कह रहे जे हुंदा उन्हां नूं पता तो जरूर लिख दे जे होगा लेख पुराण फिर वह पुराणा विच लेख ना लिख दे तो लिख दे भी इन्नी तरीक नूं होया इन्ने दिन नूं होया इस तरह होया पहली तो सीधी जी गल है मुझे सृष्टि रची परमेश्वर ने उदों दिन वार कित्थे जी चीजा है ही नहीं सी पर यह तो महाराज सच्चे पातशाह जान बुझ के यह जे प्रश्न करते हैं कि महाराज नूं उलझा लईए शायद कि किसी गल विच अड़ जाण ते साडी ईन मान लैण सानू गुरु मान लैण वक्त ना पायो कादियां जिहड़े काजी सी उन्होंने भी वक्त प्राप्त नहीं किया पता नहीं कर सके किहड़ा वक्त सी उदों रात दिन का समय का ज्ञान कादियां एक कादियां नहीं कहना कस के कादियां एक कादियां शहर भी है वह कादियां वाले मुसलमान जिहड़े ने वह इसे तरह ही कहिंदे ने कहिंदे देखो अखे थोड़े जपजी साहब साडे शहर का नाम अखे कादियां असीं अखे इहदा की भाव है जो कदे कादियां जांदे सी महापुरशां नाल उत्थे कदे उहनां दे नाल चर्चा भी साडी हो जांदी कहिंदे अखे जिहड़ा लिखिया ना वक्त ना पायो कादियां कहने गुरु नानक देव जी ने लिखा भी यह कादियां मुसलमान रहिंदे उन्होंने वक्त ना पवे भीड़ ना पवे उन्होंने कहते अपना ही अर्थ बनाया इस करके हरेक जना अपना ही अर्थ बना लैंदा पर महाराज कहने वक्त ना पायो कादियां काजियां ने भी वक्त नहीं जाणिया कि कदों परमेश्वर ने सृष्टि की रचना की है जे लिखन लेख कुरान नहीं तो कुरान शरीफ विच लिख जांदे जे किसी पीर पैगंबर नूं पता लग जांदा मुहम्मद जी नूं पता लग जांदा लिख जांदे क्यों नहीं लिखिया उन्होंने किसी को पता ही नहीं लग्या मुहम्मद जी एक बार कहते मैं सृष्टि सारी नूं जानदा कहते मैं अल्लाह ताला मन च आ गया कि मैं ही अल्लाह ताला या वो तुरे जाण रेगिस्तान दे विच तां सामने ऊठ जिहड़े सी जा रहे लाइना लगिया हुई उन्होंने उत्ते बड़े बड़े संदूक लदे हुए ने कहते चलो आ कतार लंघ जावे मैं फिर लंघदा वो कतार मुक्ते ही ना ज्यों ऊठ चले शाम का वक्त हो गया कहिंदे इह तां कतार मुक्कण च ही नहीं आउंदी फिर हरेक ऊठ दे नाल एक बंदा बैठा एक बुढ़ा जिहा तुरिया जावे बजुर्ग जी पिछले पासे हरेक ऊठ दे नाल कहिंदे आ ऊठ दी कतारां जिहड़ियां जांदियां इहनां च की है कहिंदे संदूक कहिंदे आपे चढ़ के देख ला बई मैनूं तां पता नहीं एक ऊठ दे उत्ते छाल मार के फिर चढ़ गए जाके संदूक खोलिया चार खाने ने संदूक दे चार खाने विच वड्डे वड्डे आंडे पए ने एक आंडा तोड़ के देखिया उहदे च इक मुहम्मद बैठा फिर एक आंडा तोड़िया उहदे च इक मुहम्मद बैठा सत आकाश सत पताल उहदे च ही दिखाते कहिंदा या खुदा इह तां मेरे अर्गे किन्ने ही बैठे ने उस वक्त आकाशवाणी होई परमात्मा वल्लों कहिंदे तू अपने आप नूं समझ लिया अल्लाह ताला तू तेरे वर्गे तां पता नहीं किन्ने मुहम्मद मैं बना चुकिया अज तक कहिंदे तू अपने आप नूं अल्लाह किवें समझ लिया इस करके महाराज सच्चे पातशाह कहिंदे वक्त ना पायो कादियां जे लिखन लेख कुरान जे वाहिगुरू का कोई अंत पा सकता हुंदा गुरु नानक देव जी नूं आपां परमात्मा रूप कहिंदे आ महाराज कहिंदे नानक कथना करड़ा सार कहिंदे उहदा कोई अंत नहीं है थित वार ना जोगी जाणै जोगियो तुसीं भी नहीं जाण सके तुहाडे गोरखूणी भी नहीं जाण सके किहड़ी थित है किहड़ा वार है रुत माह ना कोई ना कोई रुत ना महीना इहदा तुसीं भी नहीं जाण सके आ गोरख इन्ना वड्डा अपने आप च बणिया होया इहनूं पुछ लो आ बाल गदाई नूं पुछ लो इहदे गुरु नूं पुछो तां किसे नूं पता है कहिंदे ना महाराज सानूं तां पता नहीं गा जा करता सिरठी कहो साजे महाराज कहिंदे जा करता अकाल पुरख वाहिगुरु सृष्टि नूं साजदा ना सिरठी इह ठठे नाल है आम पढ़ने वेले सृष्टि पढ़ जांदे कई सिरठी कहो साजे
आपे जाने सोई सोई वह अकाल पुरख आप ही जानता है। आप नहीं जान सकते कि उन्हें सृष्टि की रचना कदों की किवें की, यह साडे तो सारा कुछ वसों बाहर ही है। आप बारे कुछ नहीं जान सकते क्योंकि यह हुंदा संसार दे लोकां दा कर्म, एवें प्राप्त करी जानी जनरल नॉलेज प्राप्त करी जानी आ, वह किवें होया। जिहड़ा असली काम है वह कोई नहीं करता। असल काम नाम जपना अपना, बाणी पढ़नी, रहत रखनी, मर्यादा विच रहना, गुरु साहब की सेवा करनी। जे एवें कोई गुरुद्वारे मत्था टेक के कथा च तो मैं बहना नहीं, कीर्तन च नहीं बहना, तो ऊं इधर उधर घूमे जाना, आ किवें बनिया, आ किवें बनिया, इधर उधर घूम घुमा के मुड़ गया। इस प्रकार आप सृष्टि विच रहिंदे होया यह क्यों जानने की कोशिश करते हैं कि दुनिया कदों बनी, किवें बनी। अपनी तो उम्र मुक जाणगियां, आपां नूं पता नहीं लगना। इस करके महाराज कहिंदे जिहड़े करन वाला काम है ना उही करी जाओ, तुसीं बाकी दे काम रहिण दिओ। सियाणियां दी कहावत तों लाभ लो कि अंब खाने आ कि पेड़ गिणने आ। जे पेड़ गिणन लगे तां भुखे मर जांगे आपां, पता नहीं किन्ने कु पेड़ आ दुनिया च, अंब नहीं खा सकणे आपां पंज चार वी। इस करके अंब खाओ, रस लो, एकाग्रता प्राप्त करो, अंत ना पाउण दा जतन करो। वाहे गुरु वाहे गुरु। वाहे गुरु वाहे गुरु। पावन पवित्र उपदेश कर रहे ने, बेनती कर दिती सिद्धा ने कि महाराज आ सानू ज्ञान दियो, कृपा करके दसो सानू कि अकाल पुरख वाहिगुरु ने सृष्टि की साजना किहड़े ढंग नाल कीती है, किहड़ा वेला किहड़ा वक्त सी उस वक्त। सो महाराज कहने सृष्टि उदों रची नहीं सी जदों वाहिगुरु ने बनाया ही नहीं सी दिन रात, जब आकार इहो कछ ना दृष्टेता, जदों आकार दिखदा ही नहीं सी ते आपां कहीए कि वाहिगुरु ने उदों किहड़ा दिन वार सी, उदों तां दिन वार है ही नहीं सीगे, उदों कुछ भी नहीं सी इत्थे। ते अकाल पुरख ने अपने इको संकल्प दे नाल ही सृष्टि की साजना कर दिती है। तां ते सतगुरु महाराज सच्चे पातशाह कोल बेनतियां करदे होए कहिंदे ने कोई वेला वक्त दसो, तां महाराज कहिंदे ओ तां जा करता सिरठी, ठठे नाल जा करता सिरठी कौ साजे, आपे जाणे सोई। वह आप ही जाणदा भाई, वाहिगुरु आपां नहीं जाणदे, सिर्फ वाहिगुरु जाणदा। गुरु नानक साहब भी जानते, गुरु नानक साहब आप ही वाहेगुरु ने, पर सतगुरु महाराज निम्रता सिखाते हैं, कहते आप ही अकाल पुरख को पता। सो कहने महाराज कुछ तो दसो, कहते केव कर आखा किवें कर आखना करा, तुसी दसो कोई बोली हो जी, कोई समा हो, गल कहनी कठिन है क्योंकि सृष्टि समय विच है। यह तो हुण आ थोड़े जे चिर तो कैलेंडर बने ने, घड़िया बनिया ने, टाइम मिंट सकिंट बने ने। जदों रब ने सृष्टि की साजना नहीं सी कीती उदों कोई कैलेंडर सी, कोई दिन थित वार है ही नहीं सी। जे तां रब हुण कोई सृष्टि बनावे तां आपां फट दस दांगे वी इन्ने वज के इन्ने मिंट ते आ सृष्टि बनाई है उन्हें। हुण तां खैर आपां नूं पता, पर जदों इत्थे कुछ भी नहीं, जदों आप कल्ला ही कल्ला सी परमात्मा, तो कौन दस सकदा है कि विसाला ही किवें मैं उहदी सलाहता कर सकदा, क्यों वर्णी किवें वर्णन कर सकदा, अखरां राही बोल के लिख के किहड़े ढंग नाल वर्णन करां, कि जाणा किवें जाण सकदा हां, मन करके, बुद्धि करके, शरीर करके, बोली करके, कुछ भी नहीं कह सकदा मैं। कहने महाराज ये जेडे ब्रह्मा विष्णु महेश इन्हों पता होगा, कहने इन्हों भी नहीं पता। किव कर आखा, ब्रह्मा भी किवें कर कह सकता है, किव सालाही विष्णु भी किवें कह सकता है, तो ये जेड़ा शिवजी है ये किवें वर्णन कर सकता है, किवें जान सकते है कोई, ये तो सारे जाने बाद विच रचे ने। नानक आखण सब को आख, आखण नूं तां गुरु नानक देव जी कहिंदे सारे कोई कह लैंदे ने, एक दू एक सियाणा,
एक तो एक सियाना अपने आप च बनता, हरेक अपने आप नूं कह लैंदा मैं सियाणा मैं सियाणा, मैनू ज्यादा पता, हरेक ग्रंथ विच ही लिखिया भी बड़ा सियाणा। पर सियाणप किसी दे कोल नहीं है, किसी नूं ज्ञान नहीं है, किसी नूं ढंग तरीका नहीं है। एक ही गल जान लो, वड्डा साहिब वड्डी नाई, नाई तो भाव महिमा, वह अकाल पुरख की जिहड़ी महिमा है उहदी वड्याई है, वड्डी है। साहिब मालक ही भी वड्डा है, जिते ये खास विशेष अखर होंदे ने साहिब अखर जिते भी आ गया उते सस्से नूं कने नाल ही आउंदा है। साहिब साहिब इस प्रकार, नहीं तो अपने का साहब है, साहब कहने ज्यादा, साहब साहब सस्से दे कने नूं छड के हाहे दी सियारी नूं छड के साहब ना कहन लग जो, साहब साहिब वड्डा साहिब वड्डी नाई, वड्डा है मालक सारिआं नालों वड्डा है, उहदी महिमा भी वड्डी है, उहदी शक्ति भी वड्डी है सारिआं नालों। कीता जा का होवै, उसे दे ही कीता होया हुंदा सारा कुछ, जो वह करदा वाहिगुरु उही हुंदा, दूसरा कुछ हुंदा ही नहीं। जदों आप ही कृपा करदे ने, आप ही सारा कुछ बनाउण वाले ने, ढाउण वाले ने। नानक जे को आपो जाने, महाराज कहने जे को मैं कहे भी मैं आपू सब कुछ जानदा हाँ, मैं तो आप ही जानदा सब कुछ, मैनू सब पता है वाहिगुरु बारे। पप्पे नू कनौड़ा है आपो, ये असल विच अखर पता की है, आड़े नू कन्ना पप्पा ऊड़े नू औंकड़ आपो। असल विच आपां आम बोली च कई बार इन अखर नू लोकां नू वरतदिआं देखदे आं, वो फलाना कहना मैं तो आपू ही जानदा सब कुछ, आपू ये देसी जी बोली है आपो। ये फिर महाराज ने कनौड़ा ला के उन्हूं आपो बनाता, नानक जे को आपो जाना। जे कोई कहे मैं तो अपने आप ही जानदा, मैनू किसी के ज्ञान की लोड़ नहीं, मैं सब जानदा हाँ, अगे गया ना सो है, वह अगे सचखंड दे अकाल पुरख के दर के उत्ते सोभ नेक नहीं हुंदा, उन्हूं बेशर्मी ठाउणी पैंदी, अगे जाके शर्म हुंदी है। महाराज पुछणगे क्यों भी तू जानदा सारा कुछ, फिर उत्थे जाके नीवी पै जाणी है, उत्थे कुछ नहीं कह सकना। ये किवें कह सकदा कि मैं जानदा हाँ, कौन की जानदा, किसी नूं की पता किसे बारे, परमात्मा बारे कौन जाण सकदा। आपां तां परमात्मा की सृष्टि का भेत ही नहीं आउंदा, कीड़ियां का भेत नहीं, जिवें कोई कीड़ा मरिया पिया सी, सुख बड़ा सियाणा बंदा किसी वैद कोल बैठा, कहिंदा कहिंदा आ जिहड़ा कीड़ा ये रब ने फालतू जिही बनाया, इवें ना कोई कम ना वास्ता इहदा, उह देवनेत नालों बंदे नूं कोई ऐसी बीमारी लग गई, उस वक्त तो वैद ने उहनूं चीज एक सूंघण नूं दित्ती, कई महीनियां बाद फिर जो सूंघी उस चीज नाल छिक्कां बहुत आईआं ते बहुत सारिया बीमारिया जिहड़ियां सिर दियां सी ठीक होईआं। कहिंदा आ वैद साहब तुसीं एक चीज संघा के ठीक कर दित्ता। वैद कहिंदा जिहड़े कीड़े नूं तू कहिंदा सी ना कि किसे काम नहीं आउंदा, रब ने एवें बणाए, ये उही पीस के संघाया तैनूं, क्योंकि वह कीड़ा यही काम करता। दवाइया विच तां बहुत सारे कीड़े कीड़े काम करते ने, तो इस करके सियाणप जिहड़ी आ उह बंदे दे काम नहीं करदी कि फलानी चीज काम नहीं आउंदी, कितें फलानी चीज रब ने एवें बनाती। महाराज कहिंदे मैं कोई चीज सृष्टि च फालतू नहीं बनाई, कोई मैं काम गलत नहीं किया, कदे ना कहो कि रब ने आह काम गलत किया। इन्हां कामों पिछे बहुत मार पैंदी है, जे कोई ये कहे कि गुरु तेग बहादुर साहब ने आह काम ठीक नहीं किया, की लोड़ सी उन्हां नूं सिर देण दी। इह गल एक बार हो गई सी ऐसी मेरे कोलों भी, फिर किसी महात्मा ने कहा कहिंदे तू एक बार ऐं बोलिया सी, मैं कहा हाँ, कहिंदे फिर माफी मंगनी पैणी है। महाराज नाराज ने, सो इस करके महाराज को फिर अरदास बेनती करके, किसी भी महाराज की करनी नहीं आपां निंदना, ये ध्यान रखना, जो किया सच्चे पातशाह ने ठीक किया, बस यही कहना, जो उन्होंने किया ठीक किया, उन्होंने कुछ गलत नहीं किया, भुलनहार नहीं है। क्यों अपने मन के अंदर गुरु साहब से विश्वास रखना कि महाराज ने जो किया अपनी मौज विच किया, जो किया सो ठीक किया, साडे सतगुरु ने कुछ गलत नहीं किया। और दूजे ने भी कदे कह नहीं देना है, जे कोई कहे कि महाराज ने आह काम नहीं ठीक किया, ये भी गुनाहगार हो जाने आप, क्यों नहीं कहना कदे महाराज ने ठीक नहीं किया, महाराज ने सब ठीक किया,
पाताला पाताल लख आगास आया आगास लखाई पताल ते लखाई आकाश बनाए ने परमात्मा ने। इस गल दे उत्ते ही रौला पिया सी बगदाद दे पीर नाल जो गुरु नानक देव जी ने प्यार नाल उच्ची धुन विच जपजी साहब पढ़दे आ कहा सी पाताला पाताल लख आगास आया आगास। बगदाद दे पीर वाला चेला जिहड़ा उहदा जा के दस्या उत्थे कोई बाहरों आए हुए ने कुफर तोलिया उन्होंने लखां आकाश लखां पताल कहे। सो आ के जदों महाराज ते किंतु परंतु कीता काफी करोड़े मारन तक गए फिर महाराज ने बाहां ही खड़ा दियां उन्हां दियां उत्थे ही। फिर महाराज ने कहा कि किस गल्लों खफा हुंदे हो? कहिंदे तुसीं इह झूठ बोलिया पातालां पाताल लख आगासां आगास। महाराज कहने क्यों झूठ किवें बोलिया? कहने मोहम्मद जी ने सत आकाश सत पताल कहे ने। कहने भाई उन्होंने उन्ने देखे ने, मैं ज्यादा देखे ने, मैं जिन्ने देखे मैं उन्ने कहे ने। कहने सानू यकीन नहीं आता। फिर उस लड़के नू लैके गए महाराज सुरती की सवारी करा के लखां आकाश लखां पताल अख फुरक विच सब दिखलाई। कहिंदा महाराज मैं तां देख देख के थक गया, चलो चलीए। वापस आ गया कौला प्रसाद का भरिया होया बाटा नाल लिया। हरेक थां गुरु नानक की संगत जिथे जाते ने संगत ही संगत संगत ही संगत है हर थां संगत। तो उस वक्त अपने पिता नूं कहन लग्या उहदा लड़का, कहिंदा पिता जी ये तो अल्लाह ताला आप है, ये तो मैनू घुमा के लियाए ने सारिया थावां ते। बाकी सच्ची गल है, ओड़क ओड़क भाल थके ओड़क भाल ओड़क थके ओड़क अंत नूं भाल भाल के अंत नूं सारे थक गए ने। भाल भाल के अखीर अपने दिमाग दियां काढ़ां नाल खोजां नाल सारे थक जांदे ने। पिछे सारे थके ने, हुण सारे थक गए ने, आउण वाले समय च थक जाणगे। किसे नूं कोई अंत नहीं आउणा। वेद कहन इक वात, वेद भी एको ही गल कहिंदे ने, नेत नेत कथंत वेदा बेअंत हैं बेअंत हैं। इउं ही कह के खेड़ा छडाउणा पैंदा उहनां नूं भी। उह कहिंदे कोई वाहिगुरू दा अंत नहीं परमेश्वर जी दा। सहस अठारह कहन कतेबा, सहस हजार नूं कहिंदे ने, अठारह अठारह हो गए। हुण जिहड़े सहस पहलां सारिआं नाल लै लईए कि हजार मूंह है शेष नाग दा, शेष नाग भी यही गल कहिंदा। सहस अठारह है, अठारह हजार आलम फाजल है मुसलमानां दे विच विद्वान होया, वह भी यही गल कहिंदे ने। उन्होंने कतेबां भी अंजील आदि यही सारियां कहिंदियां ने। फिर सहस अठारह है, हजार मूंह वाला शेष नाग ते अठारह गोतां दे ब्राह्मण भी यही गल कहिंदे ने। महाभारत के अठारह पर्व भी यही गल कहिंदे ने। तो इस प्रकार जिन्ने ते भी अठारह अखर आ गया अठारह सारे यही कहिंदे ने, हजारा भी यही कहिंदे ने। जिन्ने मर्जी लै लो कि असी तां थक चुके हैं थक चुके हैं, सानू तां उहदा कोई अंत नहीं कोई सिरा नहीं मिलिया। असलू एक धात, असल विच तां एक परमात्मा ही है सारे पासे, बाकी तो सारी जिनी दृष्टि चाहती है धात माया ही है। असलू एक, असल विच तो एको ही परमात्मा है। धात का अर्थ है माया, धा जाण वाली। असलू अस घोड़े दा लू जिन्ना क वाल हुंदा एक, इन्नी क माया उहदे विच घोड़े दे वाल च। सारे किन्ना वड्डा घोड़ा, तिलक जिनी तो माया है परमेश्वर दे विच। माया तो बहुत सूखम जी चीज है, उहदे विच तो कुछ भी नहीं, उहदे सामने उह बहुत बरीक है। लेखा होए ता लिखिया, लेखा होए विनाश। कहने फिर लिख के समझ लैने आप, लिख के देख लैने। महाराज कहने पहला भी तुहानू कहा सी कि जिहड़े मत्थे दे लेख ने इन्हां नूं कोई लिख सकदा? जी जात रंगा के नाम सबना लिखिया बुरी कलाम, इहो लेखा लिख जाणा। कोई लेखा लिखिया कीता होए कोई लिख सकदा? कोई बंदा सारी जिंदगी लिखदा रहे वो अंत नूं लिखण वाला ही नाश हो जांदा। भावें किसी की लखां साल उम्र होवे वो भी नाश हो जांदा, वो भी परमात्मा बारे खोज नहीं कर सकिया ना कर सकेगा कोई। कहने महाराज फिर वो अंत किवें पाईए? नानक
ਵੱਡਾ ਆਖੀ ਹੈ। ਮਹਾਰਾਜ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਹਿੰਦੇ ਇਹ ਤਾਂ ਸਾਰੇ ਵੱਡਾ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਉਹਨੂੰ, ਸੁਣ ਵੱਡਾ ਆਖਾ ਸਭ ਕੋਏ, ਕੇਵਲ ਵੱਡਾ ਡੀਠਾ ਹੋਏ, ਕੀਮਤ ਪਾਏ ਨਾ ਕਹਿਆ ਜਾਏ, ਕਹਿਣ ਵਾਲੇ ਤੇਰੇ ਰਹੇ ਸਮਾਏ। ਜਿਹੜੇ ਕਹਿਣ ਵਾਲੇ ਨੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਸਮਾ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਵੱਡੇ ਮੇਰੇ ਸਾਹਿਬਾ, ਗਹਿਰ ਗੰਭੀਰਾ ਗੁਣੀ ਗਹੀਰਾ, ਕੋਈ ਨਾ ਜਾਣਾ ਤੇਰਾ ਕੇਤਾ ਕੇਵਲ ਚੀਰਾ, ਸਭ ਸੁਰਤੀ ਮਿਲ ਸੁਰਤ ਕਮਾਈ, ਸਭ ਕੀਮਤ ਮਿਲ ਕੀਮਤ ਪਾਈ, ਗਿਆਨੀ ਧਿਆਨੀ ਗੁਰ ਗੁਰਹਾਈ, ਕਹਿਣ ਨਾ ਜਾਈ ਤੇਰੀ ਤਿਲ ਵਡਿਆਈ। ਤਿਲ ਜਿੰਨੀ ਵੀ ਤੇਰੀ ਮਹਿਮਾ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਕਹਿ ਸਕਿਆ। ਨਾਨਕ ਵੱਡਾ ਆਖੀ ਹੈ, ਕਹਿਣ ਨੂੰ ਤਾਂ ਸਾਰੇ ਉਹਨੂੰ ਵੱਡਾ ਕਹੀ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਆਪੇ ਜਾਣ ਆਪ, ਉਹ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਤਾਂ ਆਪੇ ਹੀ ਜਾਣਦਾ ਆਪਣੇ ਸਰੂਪ ਨੂੰ ਕਿ ਮੈਂ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਵੱਡਾ, ਮੇਰਾ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਵਿਸਥਾਰ ਹੈ। ਉਸ ਦੇ ਭੇਦ ਨੂੰ ਅੱਜ ਤੱਕ ਕੋਈ ਪਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਿਆ। ਭੇਦ ਪਾਉਣਾ ਹੀ ਇਹ ਢੰਗ ਦਾ ਮੁਸ਼ਕਲ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਬੰਦਾ ਭੇਦ ਪਾਉਂਦਾ, ਤੂੰ ਤੂੰ ਕਰਤਾ ਤੂੰ ਹੋਆ ਮੁਝ ਮੈਂ ਰਹਾ ਨਾ ਹੂੰ। ਜੇ ਆਪਾਂ ਵੀ ਭੇਦ ਪਾਉਣ ਲੱਗੀਏ, ਜੇ ਕਹੀਏ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦਾ ਭੇਦ ਪਾਉਣਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ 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 ਕਰਦਿਆਂ ਆਪਾਂ ਵੀ ਉਸੇ ਦਾ ਹੀ ਰੂਪ ਬਜਾਵਾਂਗੇ, ਮੁੜ ਕੇ ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਕਿਹਦਾ ਭੇਦ ਪਾਵਾਂਗੇ। ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਭੇਦ ਪਾਉਣ ਲੱਗਿਆ ਉਹੀ ਉਹਦੇ 'ਚ ਲੀਨ ਹੋ ਗਿਆ, ਉਹਦਾ ਕੋਈ ਭੇਦ ਪਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਿਆ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਇਹ ਤਾਂ ਐਵੇਂ ਇੱਕ ਫਜ਼ੂਲ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਕਿ ਰੱਬ ਦਾ ਭੇਦ ਪਾਉਣਾ ਹੈ। ਰੱਬ ਦਾ ਭੇਦ ਪਾਉਣ ਲਈ ਤੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਬਣਾਇਆ, ਤੈਨੂੰ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਬਣਾਇਆ ਗੋਬਿੰਦ ਮਿਲਣ ਕੀ ਤੇਰੀ ਬਰੀਆ। ਕਿਉਂਕਿ ਦੁਨੀਆ ਫਜ਼ੂਲ ਕੰਮ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਰਦੀ ਹੈ, ਚੰਗੇ ਕੰਮ ਘੱਟ ਕਰਦੀ ਹੈ। ਮਨੁੱਖ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਮੁੱਖ ਚੀਜ਼ ਹੈ, ਮਨੁੱਖ ਨੂੰ ਜਨਮ ਹੀ ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਦਿੱਤਾ, 84 ਲੱਖ ਜੂਨ ਵਿੱਚ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਬਣਾਇਆ ਹੀ ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਆ ਕਿ ਭਈ ਪ੍ਰਾਪਤ ਮਾਨੁੱਖ ਦੇ ਰਹੀ ਆ, ਗੋਬਿੰਦ ਮਿਲਣ ਕੀ ਤੇਰੀ ਬਰੀਆ। ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੂੰ ਮਿਲਣ ਦੀ ਤੇਰੀ ਬਾਰੀ ਹੈ, ਇਹ ਤੇਰਾ ਅਵਸਰ, ਇਹ ਤੇਰੀ ਵਾਰ। ਘੱਟ ਭੀਤਰ ਤੂੰ ਦੇਖ ਵਿਚਾਰ, ਮਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਵਿਚਾਰ ਕਰਕੇ ਦੇਖ ਕਿ ਬਸ ਹੁਣੇ ਮੌਕਾ ਹੈ। ਫਿਰ ਮੌਕਾ ਇਹ ਨਹੀਂ ਮਿਲਣਾ, ਫਿਰ ਤੈਨੂੰ ਐਸੀ ਸੰਗਤ ਨਹੀਂ ਮਿਲਣੀ। ਹੁਣ ਮੌਕਾ ਹੈ, ਹੁਣ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਦਾ ਨਾਮ ਜਪ ਕੇ ਆਪਣੇ ਜੀਵਨ ਨੂੰ ਸਫਲਾ ਕਰ ਲੈ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ।